राइड प्लान हुआ था संडे को। जब गया चेक करने के लिए आई हैव सीन कि इसमें इंजन ऑयल ही नहीं है। हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय चैनल। दिस इज समीर पॉल एंड आज शुरू करते हैं अपना नेक्स्ट व्लॉग। आज का जो हम लोग बात करेंगे कुछ मेंटेनेंस अबाउट माय बाइक। ये जो वीडियो है जो पिछले वीडियो से पहले आने वाला था, लेकिन जब जो होना है तब सो होता है, तो तब हो नहीं पाया था। ये बाद में आ रहा है, ये एक्चुअली पहले होना था। एनीवे, वो पहले क्यों होना था? क्योंकि ना हम लोग का राइड प्लान हुआ था संडे को। तो हम लोग प्लान किए थे कि वील गो टू फुट पिरामिड जो कि NH44 में है, ऑन द वे टू बैंगलोर। एंड इससे पहले मेरा प्लान था चलो एक बार हम लोग इस बार मैं अपनी बाइक को थोड़ा सा चेक करवाता हूँ कि चलो बिफोर द राइड जस्ट टू चेक द स्पेयर पार्ट्स है, सब सही है कि नहीं है, या इंजन ऑयल एवरीथिंग। क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली जब मैं गया चेक करवाने के लिए बाइक को और टू माई मैकेनिक, एंड आई हैव सीन कि मेरी बाइक में इंजन ऑयल नहीं है। एंड आई वाज सरप्राइज क्योंकि ना एज पर द कंपनीज व्हाट यू कॉल प्रॉमिस, जो मैंने पहले डलवाया था लिक्विमोली का लिक्विमोली इंजन ऑयल परफॉर्मेंस किट। इसका जो लिंक है मैं यहाँ पर ऊपर डाल दूँगा आई बॉल में, जो मेरा एक इसका रिव्यू था। काफ़ी अच्छा जर्मन टेक्नोलॉजी वाला एक इंजन ऑयल है जिसने मुझे सजेस्ट किया था। मैं उनका नाम नहीं लूँगा, बट ही हैज़ एक्चुअली फिल्ड अप विद रॉन्ग ग्रेड इंजन ऑयल, जो कि रॉयल एनफील्ड में जो ग्रेड है दिस इज़ 15W50, ही हैज़ एक्चुअली फिल्ड अप विद 10W40। हाँ चलो, उनका खुद का एक लॉजिक था कि ये इसमें अच्छा ये है। एनीवे, तो अलग बात है वो। तो डलवाया था, अच्छा था। कंपनी का क्लेम था कि 10,000 किलोमीटर अब तक ये चलेगा ये इंजन ऑयल एंड एवरीथिंग। सो मेरी जो बाइक है ऑलमोस्ट, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 5,000 किलोमीटर चली है आफ्टर आई हैड चेंज माई इंजन ऑयल। तो चलो मैं तो आई वाज कन्फर्म कि इंजन ऑयल अच्छा है, चल रहा है एंड कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब गया चेक करने के लिए आई हैव सीन कि इसमें इंजन ऑयल ही नहीं है, पूरा खाली है। एंड कब से नहीं है मुझे पता नहीं है, शायद इसलिए मेरी बाइक सही से परफॉर्मेंस नहीं दे पा रही थी। थैंकफुली उसमें कुछ बचा हुआ था इंजन ऑयल। इट कुड बी डेंजरस थिंग फॉर माई बाइक। तो ऑन द स्पॉट, क्योंकि ना अगले दिन ही राइड है, अर्ली मॉर्निंग 5 o'clock, मुझे ऑन द स्पॉट तब हो गए थे दोपहर के 3 या 4। तो मुझे तुरंत सब चेंज करना था। वो दिन था सैटरडे, और सैटरडे को आई हैड लाइंड अप बिजनेस मीटिंग्स। तो मुझे आके वो वीडियो करना या देखना मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। तो मैं उनको बोला कि चलो जैसे भी हो, आई वॉन्ट टू ट्राई कैस्ट्रॉल पावर 1 अल्टीमेट, जो कि फुल्ली सिंथेटिक इंजन ऑयल है, जो कि देन कंपेयर टू लिक्विमोली ऑल द परफॉर्मेंस इज एज गुड एज लिक्विमोली। प्राइस उससे थोड़ा कम है, बट क्वालिटी में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। ये भी आपका फुल सिंथेटिक इंजन ऑयल है, तो मुझे वही चाहिए था। हालांकि जो मैं मैकेनिक ने बोला था कि सर अभी नहीं मिलेगा, ये बहुत ही कम लोग डालते हैं, बहुत महंगा है, आप मोतुल डलवा लो एंड एवरीथिंग। आई वॉज वेरी पर्टिकुलर, आई वॉन्ट ओनली फुल सिंथेटिक इंजन ऑयल, इफ़ नॉट लिक्विमोली देन कैस्ट्रॉल अल्टीमेट पावर 1। तो वो बंदे ने बहुत ढूंढने के बाद उसने वो रात के 9 बजे he found out this engine oil for me, because रॉयल एनफील्ड में 3 लीटर ज़रूरत है, 2.5 लीटर्स प्रिसाइजली इंजन ऑयल। काफ़ी बड़ा टैंक है। तो रात को 9 बजे वो लाए, वो डलवाए। वॉच दिस वीडियो while he changing the engine oil। तो हाँ, तो ये हो गया, इंजन ऑयल चेंज किया।
जैसे जैसे मैंने काम ख़त्म किया, ओनली मैंने इंजन ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर चेंज करवाया। मुझे और कुछ भी ब्रेक पैड एंड एवरीथिंग मैंने चेंज नहीं करवाया। हालांकि मैं कल जाऊंगा, कल मैं और इसका एक वीडियो बनाऊंगा वीडियो कि वहाँ पे क्या है। और मुझे क्या बोला मैकेनिक कि सर आपके इंजन ऑयल के टैंक से ऑयल लीक हो रहा था, जो स्क्रू था वो स्क्रू ढीला था, उससे इंजन पूरा लीक हो गया, इसलिए आपको ऐसे इंजन का ऑयल का हाल हो गया है। एंड मैं जिसने मुझे किया था पहले सर्विसिंग बाइक की, उसको मैंने फ़ोन नहीं किया, बट समवॉट उसकी तरफ से भी एक नेग्लिजेंस थी इसमें, प्रॉपर्ली इसमें नहीं किया था सर्विसिंग, इसके लिए वो प्रॉब्लम हुई है मेरी बाइक में। चलो कोई नहीं, आई विल नॉट गो बैक टू हिज वर्कशॉप अगेन इन माई एंटायर लाइफ। चलो तो ये हो गया, इसने चेंज किया। आई एम थैंकफुल टू दिस गाय, बहुत मेहनत की रात के अब 10 o'clock रात को वो काम किया मेरी बाइक में, एंड अल्टीमेटली ही हैड डन द सर्विसिंग पार्ट ऑफ माई बाइक। एंड नाउ दिस पार्ट आई एम गोइंग टू शेयर विद यू कि मेरा कैसा रहा एक्सपीरियंस कैस्ट्रॉल पावर 1 अल्टीमेट का। बिकॉज आफ्टर दैट आई हैड वन वे जो ट्रिप था, इट वॉज ऑलमोस्ट रफली 150 किलोमीटर पकड़ लीजिए यहाँ से मेरे घर से, NH44 फुट पिरामिड। तो 150 इंटू 2 इट मीन्स 300 किलोमीटर, 300 किलोमीटर्स मैंने चलाया बाइक को कल। एंड आई एम टेलिंग यू द परफॉर्मेंस इज़ आउटस्टैंडिंग। सो जो स्मूथनेस आती है बाइक में, जो इंजन रिफाइनमेंट, द साउंड है, द पिकअप ऑफ द बाइक, स्मूथनेस, गियर शिफ्टिंग, everything is outstanding. And I actually always follow Bulwat Nayak. I'm not endorsing his name, I'm not using his name on my video for my promotional things, but yes, I'm widely influenced by Bulwat Nayak. और वो जो बंदा है जो बोलता है सच बोलता है, अपने दिल से बोलता है, कोई बायसनेस नहीं है, ऑनेस्ट रिव्यू देता है अपना। उसमें उन्होंने बोला था कि आप यू यूज़ कैस्ट्रॉल पावर 1 अल्टीमेट एंड you'll get a different altogether amazing experience, and he's right. I am really thankful to Bulwat Nayak, Jason Paiji, जो JS फिल्म के हैं, they all prefer Castrol Ultimate Power 1। मैंने कल ट्राई किया, अमेजिंग एक्सपीरियंस पूरे राइड में। मुझे हीटिंग इशू बहुत कम आया, हीटिंग इशू नहीं है, बाइक एक पे स्टार्ट हो रही थी। मेन बात है कि राइडिंग कंफर्ट, वाइब्रेशन 40% और 50% कम होंगी है बाइक में, वेरी लेस वाइब्रेशंस। कल हम लोगों ने जो बाइक चलाई 100, 110, 120 में हम लोग चलाए इसमें, और एवरेज 90 की स्पीड में हम चलाए हम लोग। नो वाइब्रेशंस, नो प्रॉब्लम्स, बहुत ही स्मूथ राइडिंग था हम लोगों का, एंड वेरी हैप्पी। सो ये रहा इसका कैस्ट्रॉल पावर 1 अल्टीमेट। जो मेरा ग्रेड है इट इज़ 15W50। दिस इज़ फुल्ली सिंथेटिक इंजन ऑयल, माइंड ब्लोइंग। आई रिकमेंड एवरीवन जो कि बाइक लवर्स है, जो अपने बाइक्स को बहुत पसंद करते हैं, वो टेक लॉन्ग राइड्स, लॉन्ग रोड ट्रिप्स, दिस इज़ द इंजन ऑयल फॉर यू। अपार्ट फ्रॉम दैट मैं और दो चीज़ बोलूँगा जो कि शायद हर बाइकर्स को आई रिकमेंड दिस वन, जो कि मोतुल के C1 और C2। C1 जो चेन क्लीनर है, C2 जो लुब्रिकेंट है, लुब्रिकेट योर चेन फॉर द लॉन्ग लास्टिंग लाइफ। तो ये जो दो चीज़ है, आप हर 500 किलोमीटर में आई कंपनी रिकमेंड्स की आपके चेन शुड बी क्लीन प्रॉपरली। एंड आई बिफोर आई एवरी राइड आई डू माई चेन क्लीनिंग with C1, with Motul C1, C2. Recently I was also introduced to C5 जो एक चेन पेस्ट है, और चेन पेस्ट आप you can use either C2 और C5, both are same to lubricate your chain, ताकि आपकी चेन की लाइफ बहुत बढ़ जाए। चेन के बीच में जो सिलिकॉन एक लेयर है उसकी लाइफ बहुत बढ़ जाए, एंड दैट गिव्स यू अ लॉन्गर लाइफ ऑफ चेन स्पॉकेट। सो ये 3-4 चीज़ मैं मैं यूज़ कर रहा हूँ, एंड आई एम गेटिंग गुड रिजल्ट ऑफ दैट। तो मुझे इतना बोलना था आज की वीडियोज़ में, आज की व्लॉग में, कि द एक्सपीरियंस ऑफ कैस्ट्रॉल पावर 1 अल्टीमेट, एंड every bikers should use this engine oil on their bike. Depending upon your oil grade, you use this engine oil and you will not be disappointed. This is fantastic, high quality, full synthetic engine oil. ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मुझे कोई स्पॉन्सरशिप नहीं मिला है कंपनी से। हालांकि if anyone wants me to endorse any brand, I'm ready, बट वो शायद कुछ टाइम और लग जाएगा।
Yeah, but it's a non-biased, honest opinion about this engine oil, and I hope you get some good idea about what is the engine oil you can use. Either you can use lithium oil, which is German technology, fully synthetic engine oil, or Castrol Power1 Ultimate, जो कि वही भी फुल सिंथेटिक इंजन ऑयल है. आज के लिए इतना ही. अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, एंड आपने वो सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो ना यार, क्या जाता है आपको. हाँ, एंड यू कैन शेयर दिस वीडियो और फेलो राइडर्स ताकि उनको भी कुछ फ़ायदा मिले इस वीडियो से. सो बने हमारे साथ. टिल देन, बाय बाय.